जी व्यूअर्स, क्या आप ऐसा लाहौरी पुलाव खाना चाहते हैं? तो आज मैं आपके लिए ऐसी ही रेसिपी लाई हूँ। चलें आए चलते हैं इसकी मेकिंग की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल जो है सीक्रेट फूड बाय एनी। मेरे न्यू आने वाले व्यूअर्स को मेरी तरफ से वार्म वेलकम और आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी मज़े मज़े की रेसिपीज़ शेयर होती रहें। अब आए चलते हैं हम अपने रेसिपी की तरफ। आज मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए मज़ेदार आसान चिकन लाहौरी पुलाव, जिसके लिए मैंने 250 ग्राम चिकन लिया है और 250 ग्राम ही राइस है मेरे पास। इसको मैंने भिगो लिया आधे घंटे तक पानी डाल के। अगर आप इसको भिगो के बनाएंगे तो ये अच्छे बनेंगे, लंबे बनेंगे और ज़रा भी टूटेंगे नहीं। ये मैंने 4-5 साबुत मिर्चें लिए हैं, एक तेज़पात लिया है, लेमन जूस लिया है 1 टेबल स्पून। ये मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है, इसमें मैंने ग्रीन चिली जो है वो ब्लेंड कर ली थी, 3 ग्रीन चिली लिए मैंने। एक मैंने बड़ा प्याज ले लिया जिसको मैंने चॉप कर लिया है ऐसे, क्योंकि मैंने इसको ब्लेंड करना है इस वजह से मैंने इसको ज़रा मोटा चॉप किया है। अब जो हमें मसाले चाहिए, हमें 1 टीस्पून सूखा धनिया का पाउडर चाहिए, हमें हाफ़ टी स्पून हल्दी चाहिए, 1.5 टीस्पून सॉल्ट चाहिए। मैंने 7-8 काली मिर्चें ली हैं, 2 इलायची ली हैं, 1 टीस्पून मैंने ज़ीरा लिया है और 7-8 लौंग लिए मैंने। अब आए चलते हैं इसकी मेकिंग की तरफ। मैंने यहाँ पे हाफ कप ऑयल ऐड कर दिया। अब इसमें जो मेरे अनियंस हैं उनको मैं गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। अब हमारा ये प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। जितना अच्छा गोल्डन ब्राउन होगा उतना अच्छा पुलाव का कलर आएगा। अब मैं इसको ब्लेंड कर लेती हूँ। अब मैंने ज़ीरा ऐड कर दिया। ज़ीरा को लाइट ब्राउन करेंगे और साथ ही हम अपनी चिकन ऐड कर देंगे। अब लो टू मीडियम फ्लेम में इसको 5 मिनट तक कुक करेंगे। अब इसको पकते हुए 5 मिनट हो चुके हैं। अब हमारे जो फ्राइड अनियन थे जो हमने गोल्डन ब्राउन किए हैं उसकी पेस्ट ऐड कर देंगे। साथ ही हम ऐड कर देंगे अपनी चिली गार्लिक पेस्ट। जो हमारे मसाले थे वो भी ऐड कर देंगे। सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा ये जो चिकन है ये कुक हो रहा है, इसको हम 10 से 12 मिनट तक कुक करेंगे। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। जो हमारा तेज़पात और साबुत लाल मिर्ची थी वो इस वक्त ऐड करनी है ताकि ये दम में कुक हो सके। जी व्यूअर्स, अब हमारा पुलाव का जो मसाला है वो रेडी है। इसमें तेल छोड़ दिया। अब हम इसमें 2 कप पानी ऐड करेंगे और साथ ही अपने चावल डाल देंगे। जो राइस है वो ऐड कर दिए। इसको बॉयल आ जाएगा तो जो हमारे पास लेमन जूस है 1 टेबल स्पून हम वो ऐड कर देंगे। तो अगर ये बॉयल हो रहा है तो हम इसमें लेमन जूस ऐड कर देंगे। अब ये पक रहा है। आपने इस वक्त इसमें नमक चख लेना है। अगर नमक कम है तो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो हम चावलों को दम लगा देंगे। हमारा पुलाव रेडी है। मैं इसको डिश आउट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। मैंने इसको आलू के कबाब के साथ सर्व किया है। इसकी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक ऐड कर दूंगी, वहाँ मिल जाएगी। साथ ज़ीरे वाला रायता सर्व किया है। आप ये बनाएं अपने घर वालों के लिए। मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं कि ये कैसी बनी। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। फ़ी मानुल्लाह।